अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मुजीबुल हसन और आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ अपने इस यूट्यूब के चैनल पर। आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे सम्ब्यूकस नाइग्रा होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। सम्ब्यूकस नाइग्रा जो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर इस्तेमाल कराई जाने वाली होम्योपैथिक मेडिसिन है। अब रेस्पिरेटरी सिस्टम में डिफरेंट किस्म की प्रॉब्लम्स के लिए इस मेडिसिन को इस्तेमाल कराया जाता है। जैसे कि जिन पेशेंट्स को ड्राई कफ़ की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा रहती हो, अब जो ये खुश्क खांसी की प्रॉब्लम होगी, ये गर्मियों के मौसम में भी हो सकती है और सर्दियों के मौसम में भी हो सकती है। इसके अलावा जिन पेशेंट्स को ड्राई कफ़ के साथ काफ़ी ज़्यादा फ्लू की कैफियत रहती हो या फ्लू के ड्यूरेशन में पेशेंट्स को अपनी मेंटली सिस्टम काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल महसूस होती हो, जैसे कि दिमाग ऐसे महसूस हो कि कोई नशा वगैरह किया हुआ हो, या यूँ भी हो सकता है कि पेशेंट को बिल्कुल ही अपने आसपास की चीज़ों की समझ ना लग रही हो। अब इसके अलावा इस कंडीशन में पेशेंट को सीवियर किस्म की स्वेटिंग की प्रॉब्लम भी होगी, कि मतलब उनको अपने जिस्म के ऊपर बहुत ज़्यादा पसीना वगैरह देखने में मिल रहा होगा। ऐसी कंडीशंस के लिए सम्ब्यूकस नाइग्रा जो कि एक फेमस होम्योपैथिक मेडिसिन है, इसमें इस्तेमाल कराई जाती है। इस वीडियो में हम सम्ब्यूकस नाइग्रा होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सी सिम्टम्स में ये मेडिसिन अपना रोल प्ले करती है। लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बेल आइकन की घंटी को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आपको मिलती रहें। अपने ट्रीटमेंट के हवाले से अगर आप मेरे साथ रब्ता करना चाहें तो कुछ फ़ीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। सम्ब्यूकस नाइग्रा होम्योपैथिक मेडिसिन का असर डायरेक्टली रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर ही होता है। अब इंसानी जिस्म में लंग्स जो हैं ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहे होते हैं। हमारे जिस्म में जो भी ब्लड फ़िल्टर हो रहा होता है या उसके अंदर जो भी ऑक्सीजन मिक्स हो रही होती है, वो काम हमारे लंग्स ही कर रहे होते हैं। जिस वक़्त पेशेंट में काफ़ी ज़्यादा खांसी की कैफ़ियत या नज़ला की कैफ़ियत देखने में मिली हो, तो उसमें जो ये निज़ाम तनफ़ुस होता है, साँस लेने का एक नेचुरल सिस्टम होता है, ये काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। अब जिन पेशेंट्स को ड्राई कफ़ काफ़ी ज़्यादा रह रही होती है, तो मुख्तलिफ़ किस्म की कंडीशंस उनमें मज़ीद पाई जा रही होती हैं, कि जैसे जब भी वो खांसते हों तो उस दौरान एक तो उन्हें अपने जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों में दर्द वगैरह साथ फ़ील होता होगा। और इसके अलावा इन पेशेंट्स को जब ये खांसी का अटैक या दौरानुमा खांसी जब ये स्टार्ट होती होगी, तो उस टाइम पे इनके चेहरे का कलर या इनके जिस्म के हाथ पाँव वगैरह काफ़ी ज़्यादा नीले पड़ जाते होंगे। जैसे कि पेशेंट किसी बहुत ही सीवियर किस्म की बीमारी से गुज़र रहा होता है या बहुत ही ज़्यादा उसके अंदर कोई क्रॉनिक कंडीशन डेवलप हो गई हो, तो उस वक़्त जो कैफ़ियत देखने में मेरी होती हैं, वैसे ही कंडीशन इस खांसी के अटैक के दौरान पेशेंट को महसूस होगी। अब यहाँ पर एक पॉइंट आपने अपने ज़हन में लाज़मी रखना है कि जो ये खुश्क खांसी का अटैक होगा, ये मोस्टली पेशेंट्स में रात के टाइम बहुत ज़्यादा देखने में रहा होगा। दिन के टाइम भी हल्की-फुल्की इनको खांसी आती रहेगी, लेकिन रात के टाइम जो ही पेशेंट लेटेगा तो उसमें बहुत ज़्यादा सीवियर किस्म की खांसी देखने मिलेगी। मोस्टली जो ये प्रॉब्लम होगी ये बच्चों के अंदर देखने मेरी होगी, वो इसलिए क्योंकि अक्सर औक़ात बच्चे जो बाहर की गंदी चीज़ें होते हैं वो ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तो उस बायस जो बच्चों के फेफड़े होते हैं, उनकी जो इंटरनल लेयर होती है, वाल्व्स होती हैं जिन्हें ब्रोंकाइल्स कहते हैं, उनमें हल्की-फुल्की इन्फ्लेमेशन सोज़िश स्टार्ट हो जाती है। जब ये सोज़िश आहिस्ता-आहिस्ता काफ़ी लंबे टाइम तक रहती है, तो उसके नतीजे में फिर आहिस्ता-आहिस्ता खाँसी की जो ये कैफ़ियत होती है, ये बच्चों में स्टार्ट हो जाती है। इसी तरह से बड़ी उम्र के अफराद में भी जो ये ब्रोंकाइल्स होती हैं, इनमें जब इन्फ्लेमेशन स्टार्ट होगी, तो उसके नतीजे में ही ये खाँसी की कैफ़ियत आहिस्ता-आहिस्ता उठेगी। अब अर्ली स्टेजेस में पेशेंट को जस्ट ये फ़ील होगा कि जैसे उनकी गले के ऊपर कोई बलगम की चिमिट्री वगैरह जम गई हो, जिसको ख़ारिज करने के लिए वो गर्म पानी का सहारा लेंगे या मुख्तलिफ़ मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे। कुछ दिन फ़र्क महसूस होगा, लेकिन दोबारा से यही कंडीशन फिर उनके साथ हो जाएगी। अब जब ये कंडीशन दोबारा से स्टार्ट होगी, तो उसमें फिर पेशेंट में साथ ये कफ़ की कंडीशन या फिर फ्लू की कंडीशन डेवलप होने लग पड़ेगी। अब मोस्टली इस किस्म के जो पेशेंट्स होंगे उनकी मेंटली सिम्पटम्स ऐसी होंगी कि जैसे उनका दिमाग जो है वो झुंझुला सा आ गया हो। झुंझुलाहट से मुराद मेरी ये है कि जैसे नशा वगैरह अगर किसी शख्स ने किया हुआ हो, तो उसे अपने आसपास की चीज़ों का समझ नहीं लग रहा होता, या उसे अपना दिमाग हल्का सा सुन्न महसूस हो रहा होता है।
इसकी मिसाल आप ऐसे भी ले सकते हैं कि जैसे कभी कभार हमें फ़ील होता है कि टाइम इतनी तेज़ी से गुज़र गया हो और हम समझ रहे होते हैं कि अभी जस्ट कुछ ही मिनट गुज़रे होंगे, लेकिन हकीकत में कई घंटे बीत चुके होते हैं। दिमाग की कैफियत सेम इसी तरह की हो जाएगी जब ऐसी खांसी वगैरह पेशेंट में काफ़ी ज़्यादा पाई जा रही होगी। अब ड्यूरिंग अटैक जब पेशेंट में काफ़ी ज़्यादा खांसी देखने मिल रही होगी, तो उस टाइम एक तो वो काफ़ी ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाएगा, और स्पेशली रात की टाइम जब ये अटैक होगा तो पेशेंट काफ़ी ज़्यादा चिल्लाने भी लग पड़ेगा, क्योंकि वो इस कंडीशन से काफ़ी ज़्यादा तंग आ जाएगा। मोस्टली जिन बच्चों में ये प्रॉब्लम पाई जा रही होगी खुश खांसी की, जब भी वो रात के टाइम लेटेंगे तो वो ये शिकायत करेंगे कि उनको सांस नहीं आ रहा, सांस लेने में उनको काफ़ी ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ रहा होगा। और इसके अलावा इस तरह के बच्चे या बड़ी उम्र के जो पेशेंट्स होंगे वो अक्सर औकात इस कंडीशन के ड्यूरेशन में नाक से बोलने लग पड़ेंगे। इन सिम्टम्स के अलावा दो और सिम्टम्स जो है जो बड़ी उम्र के अफराद में काफ़ी ज़्यादा देखने मिलेंगे। जैसे कि एक तो छोटे पेशाब उनको बहुत ज़्यादा मिकदार में आने लग पड़ेगा, और दूसरे पे जो उनका स्टूल होगा, बड़ा पेशाब होगा, उसमें साथ म्यूकस का डिस्चार्ज काफ़ी ज़्यादा मतलब लेसदार मादा उन्हें काफ़ी ज़्यादा फील होने लग पड़ेगा। जब ऐसी कंडीशंस आप में अगर पाई जा रही हों, ड्राई कफ की कंडीशन हो या बाकी जो सिम्टम्स मैंने शेयर किए हैं, तो सम्ब्यूकस नाइग्रा होम्योपैथिक मेडिसिन को आप लाजमन इस्तेमाल करें। इस मेडिसिन को जो छोटे शीर-ख्वार बच्चे होते हैं, जो मदर का फीड ले रहे होते हैं, उनमें भी जब बलगम की प्रॉब्लम या खुश्क खांसी की प्रॉब्लम पाई जा रही हो, या इस ड्यूरेशन में जब भी बच्चा फीड करे और फीड करते-करते ऐसे फ़ील हो कि जैसे इसका सांस रुक रहा हो, तो उस तरह की कंडीशन के लिए भी ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा सूटेबल रहती है। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने का तरीक़ाकार ये है कि क्यू पावर में इसके 10 कतरे 1 गिलास पानी में डालकर आप 3 टाइम इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो डोज़ेज है जो मदर टिंचर फार्म वाली है, ये बड़ी उम्र के पेशेंट्स यूज़ करेंगे। जब छोटे बच्चों में अगर खांसी की प्रॉब्लम पाई जा रही हो, जिनकी एज 1 से लेकर 10 साल हो, वहाँ पर इस मेडिसिन को फिर 30 या 200 पोटेंसी में ही अप्लाई कराया जाता है। 30 या 200 पोटेंसी में आपने इसके 5 ड्रॉप 1 कप पानी में डालकर जस्ट 3 टाइम खाने के बाद ही अप्लाई करने होंगे। अगर पेशेंट की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा सीवियर हो तो फिर वहाँ पर मेरा मशवरा आपको यही होगा कि आप मेडिसिन को यूज़ करने से पहले अपने एरिया के जो होम्योपैथिक डॉक्टर हों उनके साथ लाजमन कंसल्ट करें। उनकी परमिशन की बेस पे ही इस मेडिसिन को इस्तेमाल कीजिएगा। मेडिसिन के ड्यूरेशन में कोशिश करें कि खट्टी चीज़ें जैसे कि दही, लस्सी, अचार, करारे चावल, गोश्त, इन चीज़ों से लाजमन परहेज़ कराएँ, और पीने के लिए नीम गर्म पानी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। जिन बच्चों में ये प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम तक पाई जा रही हो, या अगर उनको साथ टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम भी रहती हो, तो फिर कोशिश करें कि ठंडी चीज़ें बच्चे की कुछ अर्सा मुकम्मल तौर पर आप बंद रखें, जैसे कि आइसक्रीम वगैरह हो गई हो, या ठंडे शरबत वगैरह हो गए हों, या ठंडा पानी। क्योंकि जब ठंडी चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल होंगी तो जो ये वर्म की कैफियत होती है, इसमें मज़ीद शिद्दत देखने मिलेगी, और उससे बच्चे की जो तकलीफ़ होगी वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। कोई भी क्वेश्चन हुआ इस होम्योपैथिक मेडिसिन के हवाले से तो आप कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हैं, या अपने ट्रीटमेंट के हवाले से अगर आप मेरे साथ रब्ता करना चाहें तो कुछ फ़ीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पर मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।